गाइस अगर आप PUBG BGMI खेलते हो तो आप सबको पता है हमारे गेम में सबसे ज्यादा यूज होने वाली गन है यार M416 एंड सेकंड नंबर पे आती है गाइस यार स्कारल। लेकिन क्या आपको पता है इनकी जो ये वाली एमओ होती है, जी हाँ मेरे भाई, जो आपको स्क्रीन पर दिख रही है, ये वाली एमओ अपने पूरे मैप में, इरेंगल पूरे मैप में सबसे ज्यादा कहाँ मिलती है मेरे भाई? अब बहुत बंदे सोच रहे होंगे पोचिनॉक पर। सो गाइस मैं बता दूं, इसकी एक ऐसी लोकेशन है जहाँ पे गाइस यार एक रूम के अंदर, सिर्फ और सिर्फ एक रूम के अंदर 1000-1500 बुलेट मिल जाती है गाइस यार, सिर्फ और सिर्फ M416 की एमओ की बात कर रहा हूँ मेरे भाई। अब आप सोच रहे होगे वो लोकेशन का नाम क्या है, जल्दी से मेरे को बताओ, जब भी मैं गेम खेलूंगा मैं वहीं से लूट करूंगा मेरे भाई। सो गाइस रुको रुको मैं बताऊंगा, लेकिन उससे पहले बस प्लीज यार वीडियो को एक लाइक कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब करो या ना करो कोई टेंशन नहीं है मेरे भाई, बस एक लाइक तो कर ही सकते हो क्योंकि इसमें एक भी रुपए नहीं लगता है। सो गाइस यार वो लोकेशन का नाम है शूटिंग रेंज। यहाँ पे आप खुद देख सकते हो, यहाँ पे M416 की एमओ कितनी ढेर सारी मिल रही है मेरे भाई।